सांगमाने महिलाटी भिकारी मानक पाखक आसला से कहला कि मो सहित गोटे राति बितेवाई किए राजी अच्छ मुझे 1 लाख टଙ୍କା देवी से समय से टंका शुणिक से प्रथम भिकारीटी राजी गला से कहला कि मुझे तुम सहित जीवी आ द्वितीय भिकारीटी कहला कि मुझे राजी जीवी से समय से तृतीय भिकारीटी खाइबार व्यस्त था से समय से महिलाटीर नजर पड़ा तृतीय भिकारी उपर से कहला कि कौन तुम सांग को टंकार लोभ ना से समय से कहला कि ना मैडम से टंकार मोर लोभ ना आउ से कहला कि मो सांग मान को नहीं जाओ किंतु से महिलाटी से कथा शुणा पर से कहला तोर केते टंका दरकार से पिलाटी कहला कि मोर टंका दरकार ना सांग मैंने से महिलाटी कहला कि मुझे तो निश्चय नहीं रही से पिलाटी कहला कि तुम जहाँ कर कर कि मुझे तुम सहित जीविनी सांग मैंने शेष से महिलाटी कहला तोर केते टंका दरकार ता ब्याग्रु आउ किसी टंका बाहर कला सांग मैंने से समय से महिलाटी कहला कि एति टंकार राजी ना आहरी टंका देवी सांग मैंने से महिलाटी कहला कि टंका गुड़ाक ने से भिकारीटी राजी गला से कहला कि टंका गुड़ाक मो सांग मान को दे दियो अमित मुझे तुम सहित राजी अच्छी सांग मैंने से टंका गुड़ा सांग मान को देकी से भिकारीटी सहित चलीगला सांग मैंने स्वामी से रूम को आसीगला सांग मैंने भिकारीटी सहित कौन कर भिडियोटी देखा पर महादेव भक्त होते भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में हर मुझे लिखिक निश्चय सेंड कर मैंने शेष में स्वामी देखला तो से गरीबटी सहित से रोमांस कर से कहला किए से महिलाटी कहला किए मोर बॉयफ्रेंड आ मुझे सहित काटिदेवी स्वामी एक शुणा पर चलीगला।